अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे भाई ये हम इंशाल्लाह ताला डेयरी फार्म, कैटल फार्म और गोट फार्मिंग एक साथ शुरू करना जा रहे हैं। तो फार्म का आगाज़ कर दिया गया है आज काम का। तो इंशाल्लाह साथ साथ आपको अपडेट दी जाएगी स्टेप बाय स्टेप तमाम काम की, ये डेयरी फार्मिंग और ये फार्म को बनाना कैसे है और इसको स्टार्ट कैसे करना है। थैंक यू सो मच, जज़ाकल्लाह।